अगर आपके भी घर में हो रहा है खांसी जुकाम तो आपको बनानी है एक होममेड रेमेडी। उसके लिए लेना है आपको 1 चम्मच शहद, और थोड़ी सी लेनी है आपको काली मिर्च। अब इन दोनों को करना है आपको अच्छे से मिक्स। इसको आप 1 साल के बच्चे को भी दे सकते हैं, पर बहुत लिटिल क्वांटिटी में आपको उसको देनी है। इसको बच्चा या बड़ा कोई भी इसको खा सकता है। इसको खांसी और जुकाम में बहुत आराम मिलता है फ्रेंड्स। ये पेस्ट आपका तैयार हो गया है और आप इसको इस तरह से रात को सोने से पहले खा लीजिएगा। इससे आपके खांसी जुकाम से मिल जाएगा छुटकारा। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता फ्रेंड्स।